हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं हूं संजय रुंगटा इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी भिलाई रुंगटा कॉलेज में हूं और आज यहां रेलवे का एग्ज़ाम हुआ दोस्तों और काफ़ी सारे अभ्यर्थी अभी निकल चुके हैं। हम लोग का एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है। तो दोस्तों देख सकते हैं यूनिवर्सिटी काफ़ी बड़ा है, काफ़ी अच्छा है। तो गाइस मेरे वीडियो में शुरू से आखिरी तक बने रहिएगा। मैं यहाँ का पूरा खूबसूरत नज़ारा और अंदर का पूरा नज़ारा आप लोगों को दिखाऊंगा। तो मेरे वीडियो में शुरू से आखिरी तक बने रहिएगा। देख सकते हैं दोस्तों ये कॉलेज का अंदर का नज़ारा काफ़ी बड़ा, आप देखते जाइए दोस्तों, काफ़ी बड़ा है। और यहाँ गेट से लेके एग्ज़ाम सेंटर जाने तक लगभग 1 किलोमीटर से ज़्यादा हो गया। तो पैदल जाते थे और अभी आते थे 1 किलोमीटर से ज़्यादा हो जाएगा। तो अभी यहाँ से मैं जाऊँगा भिलाई पावर हाउस रेलवे स्टेशन से चले जाऊँगा अंबिकापुर। अभी विभाग अलग अलग है, ITI, प्राइवेट ITI और डेंटल कॉलेज, बहुत सारे कॉलेज हैं। सभी कॉलेज अलग अलग है। ये यूनिवर्सिटी है, देख सकते हैं सभी जा रहे हैं। काफ़ी लंबा है और काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है, देखते जाइए दोस्तों। मैं बिलासपुर ही डाला। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आप लोग भी ऐसे जगह कभी गए होंगे, वहाँ का जगह कैसे लगा और यहाँ का जगह आप लोगों को कैसा लगा, आप लोग ज़रूर बताइएगा। ये दोस्तों गेट से बाहर, और तो यहाँ ऑटो वाले भी काफ़ी अच्छे हैं, अपना फिक्स रेट से कभी ज़्यादा ऑटो किराया नहीं लेते हैं। मुझे यहाँ का किराया और ऑटो वाले भी काफ़ी पसंद आए। यहाँ का जगह भी काफ़ी अच्छा, काफ़ी पसंद आया दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।